1970 में किसान 1 क्विंटल गेहूं बेचता था और 1 तोला सोना खरीद लेता था, और आज के समय में सोने की कीमत 1.5 लाख रुपए तोला है। तो आप लोग बताइए, क्या किसान की गेहूं की कीमत 1.5 लाख रुपए क्विंटल है? नहीं है। तो आप लोग खुद सोच सकते हो कि हमारे देश ने कितनी तरक्की की है। किसानी में यूज होने वाली दवाइयां महंगी हो गई, खाद महंगा हो गया, बीज महंगा हो गया, डीजल महंगा हो गया, मजदूरी महंगी हो गई, और किसानी में यूज होने वाले सारे यंत्र महंगे हो गए, लेकिन किसान की फसल के दाम महंगे नहीं हुए। जय जवान, मुसीबत में किसान।